हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे वन प्लस नॉर्ड CE5 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड्स प्रॉब्लम्स। तो गाइस अगर आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है आपके फोन में, तो आप साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करना चाहते तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन करिएगा एंड साउंड्स एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर देना है। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड यहाँ से गाइस आप वॉल्यूम्स को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम्स, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम्स को। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो इस टाइप से आप जैसी सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।